ये पक्षी इस बात का सबूत है कि अगर आप जन्म के समय सुंदर नहीं भी दिखते हो तब भी आप आगे चलकर सुंदर बन सकते हो। इस चिड़िया को गोल्डन फिंच के नाम से जाना जाता है। इसके चूजे बिना पंखों के साथ पैदा होते हैं। उनकी त्वचा इतनी पतली और ट्रांसपेरेंट होती है कि आप उनके शरीर के अंगों और उनके अंदर के खाने को भी साफ रूप से देख सकते हो। उनकी चोंच पर कई चमकते हुए बिंदु होते हैं जो अंधेरे में चमकते हैं। ये बिंदु माँ को अंधेरे में भी उन्हें ढूंढने और भोजन खिलाने में मदद करते हैं। जैसे जैसे ये बड़े होते हैं इनका ये अजीब सा रूप गायब हो जाता है, जिससे वे बदसूरत दिखने वाला चूजा धरती के सबसे सुंदर पक्षियों में से एक बन जाता है।